ये देखें मैं अभी पॉपकॉर्न्स बना के लाई हूँ और ये आकर मेरे पास बैठ गई है कि मुझे भी दो। ये इतने शौक़ से खाती है ना, लेज़, कुरकुरे, मतलब स्लैंटी वगैरह ये सब चीज़ें इसको इतनी पसंद है और कुरकुरे ग्रीन वाले तो इसके फ़ेवरेट हैं। देखिए अभी कैसे खा रही है। आपकी कैट्स भी कैसे करती हैं या मेरी यही वाहिद है जो ऐसे करती है? और कोई भी नहीं करती है ऐसे, सिर्फ़ ये है जिसको ये चीज़ें सब अच्छी लगती हैं। ये भी आ गई है। ये वैसे खाती तो नहीं है ये सब कुछ और खाना भी नहीं है, इसने ऐसे ही छोड़ के चली जाएगी ये। लो खाने लग गई है वो भी, वाह क्या बात है! लगता है इनको पॉपकॉर्न्स अच्छे लग रहे हैं। ये रोटी भी इतने शौक़ से खाती हैं, लेकिन हाँ पॉपकॉर्न्स तो आज ये फर्स्ट टाइम खा रही हैं।